भाई फुल वॉल्यूम होते हुए भी आपके आईफोन में बहुत ही कम आवाज आती है, तो ये 3 सेटिंग बताता हूं, अभी अपने फोन में एक्टिवेट कर लेना और आवाज हो जाएगी एक नंबर। आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है, उसके बाद जाना है एक्सेसिबिलिटी में नीचे जाएंगे ऑडियो एंड विजुअल, उसके बाद हेडफोन एकोमोडेशन, इसको ऑन कर लेना है, ऑफ होगा आपकी सेटिंग में। ऑन करने के बाद वोकल रेंज सिलेक्ट करके इसको स्लाइड से कर देना है स्ट्रॉन्ग। इसके बाद सेटिंग में सर्च मारना है EQ में आपको क्लिक करना है और उसके बाद लास्ट में सिलेक्ट कर लेना है, ऑफ होगा, यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर देना है लेट नाइट। इसी के साथ मैंने आपकी आवाज की प्रॉब्लम आईफोन में कर दी है बिल्कुल दूर। ऐसी और वीडियो के लिए टेक विद आरव को फॉलो कर लेना।